Ya Nizamuddin Awliya, Ya Nizamuddin Sarkar. Qadam badha le, hadon ko mita le. Aaja khali pal mein pika ghar tera, tere bin khali aaja khali pal mein, tere bin khali aaja khali pal Hi guys, so it's Wednesday morning and Sajda and I are sitting at the hotel, and what will be happening today is, as some of you may or may not know, we wanted to start our sort of married life off on the right foot, and what we decided to do is get together with the Edhi Foundation in Pakistan that I do some work with. And I suppose Edhi Foundation being someone or an organization that Sajda and I have taken a lot of inspiration from, wanted to do something with them to sort of, you know, like I said, start the married life on the right foot, do the right thing. We've decided to sacrifice, you know, some of our wedding or what we could have spent on our wedding to help or feed the less fortunate and the more needy people. So what we're going to be doing today is, with the assistance of the Edhi Foundation in Karachi, we're actually going to go to the Edhi village. So when you have a wedding, the main food that you always eat is biryani. So what the Edhi guys have kindly done is arranged for us to feed 2,000 people biryani today. And Sajda and I are going to head out there and we're going to serve them ourselves. And just check out the place, chat with a couple of people, and make it part of our wedding experience. This is probably a memory that will stay with us for many years to come, and it was really important to us that we do something like this. And perhaps people might take inspiration from what we're doing, and you know, be prepared to even put 10% of their wedding budget aside to help people who are sort of a little less fortunate. We did get a call last night, however, which is a little bit exciting. We got a call from Edhi Saab's personal assistant, and he found out what we were doing, and Edhi Saab has actually invited us to his home this morning to have a cup of tea and have a quick chat with him before we head out to the Edhi village. So from here, we're gonna head out. We're gonna go meet with Edhi Saab and have a quick chat, and then we'll head out and we'll get the food done. Zaheer ne mera hausle imaan nahi dekha, Zaheer ne mera hausle imaan. Edhi Saab, हमारी शादी होने वाली है ना 19 दिसंबर को. अभी 19 दिसंबर को शादी होने वाली है, तो हमने सोचा कि ये मेरे जो होने वाले शोहर हैं वो ऑस्ट्रेलिया से हैं, तो उन्होंने सोचा कि हम अपनी शादी का आगाज़ जो है वो एक अच्छे अंदाज में करें, जहां हम अपना सोच रहे हैं वहां वो लोग जो मुस्तहिक हैं उनका भी सोचें. तो हमने सोचा कि हम आप जैसा तो नहीं बन सकते एकदम से, लेकिन एटलीस्ट एक छोटा सा हकीर
रोल अदा कर सकते हैं. तो सोचा कि उन 2000 लोगों को एक एक प्लेट हम बिरयानी भी दे सकते हैं. अल्लाह कामयाब करेगा, सोच अच्छी रखोगे तो उसका रिवॉर्ड भी सोच ही अच्छा. बिल्कुल बिल्कुल. दुनिया में इंसानियत ऐसे ही पे जी, और इंसान बनना, इंसान बनाना सबसे बड़ा मजा. बिल्कुल बिल्कुल. गुजराती जानो छो? गुजराती तो जाने नहीं. गुजराती से कोई काम नहीं करता. हर हाल में बस पेश नजर है वो ही सूरत. हर हाल में बस पेश नजर है वो ही सूरत. दीदी साहब बड़ी क्यूट है. मैंने उससे पूछा था आपको इंडिया जाने का मन है, तो उन्होंने कहा इंडिया जाने का मुझे दिल है, मन नहीं है. नहीं जाना उसको. ईदी विलेज अभी आने वाला है. सही, अभी आने वाला है. हाँ, अभी ये जो एरिया है ना इसे सुपर हाईवे कहते हैं. क्या बताया था ना उन्होंने कि यहाँ पर कितने लोग हैं? 2000 ना? हाँ जय, 2000. वहाँ खाना खाएंगे हम? Right now there's 5,000 people under the full-time care of Edhi Foundation. Schooling वगैरह कैसी होती होगी जाइए? अंदर ही होगा ना schooling के लिए ये सब. Normally only the ladies look after the children. But he'll take us to meet the children and feed the children. Didi, how did you feel? Very good. We just found out there's 31. Kya bolte usko? Dekchi. Dekchis. Acha. 31 dekchis full of biryani and zarda. And zarda. To wo khilane ja rahe. Jahan tak pata hai Badar bhai ne. The village is broken into two parts. Achha. One is for the adults, aur dusre mein bachche hote hain. Zaheer ne mera house lai ma nahi dekha. Rukh par teri zulfon ko pareshan.
सोचा नहीं था कि धूप भी मिलेगी छांव में, कभी रास्ते में भी सोचा नहीं था कि कांटे भी चुभेंगे पांव में। कहाँ ले आई ख्वाहिशें है दर्द किए जो बारिशें, है गलती दिल की आखिर है वक्त किए साजिशें। कहाँ ले आई ख्वाहिशें है दर्द किए जो बारिशें, है गलती दिल की आखिर है वक्त किए साजिशें। कुछ है जो टूटा है कुछ पीछे छूटा है, लगता खुदा भी आज हमसे रूठा है। कुछ है जो टूटा है कुछ पीछे छूटा है, लगता खुदा भी आज हमसे रूठा है। कहाँ ले आई ख्वाहिश है दर्द किए जो बारिशें, है गलती दिल की आखिर है वक्त किए साजिशें। तालियां। So now we are done with the visit. तो अब इसके बाद जो जो चीज़ मैंने देखी या फिर जो अब मेरी फीलिंग्स हैं, वो सिंपथी का फैक्टर बिल्कुल भी नहीं है इनके लिए। बस ये है कि इन्होंने मुझे रियलाइज़ करवाया है कि एज अ ह्यूमन बीइंग मेरी क्या रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं अपने लोगों के लिए। वो लोग जो हमारे साथ रहते हैं लेकिन उनका गम वो सब उनका हमें पता नहीं होता। हम छोटी छोटी चीज़ों में इतना ज़िद करते हैं कि भूल जाते हैं कि हमसे नीचे भी वो लोग हैं, नीचे इन अ सेंस वो लोग भी हैं जिनको वो भी नसीब नहीं होता जो हमारे पास है। तो यहाँ मुझे इन लोगों ने बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग बनाया है, यहाँ इन लोगों ने मुझे रियलाइज़ करवाया है कि अभी तक या आगे भी चाहे मैं जैसे भी ज़िंदगी गुजार रही हूँ जिस भी लेवल पे हूँ, तो मुझे ख्याल रखना है कि मेरे अलावा भी कुछ लोग हैं इस दुनिया में जिनको मेरी ज़रूरत है, जैसे मुझे किसी की ज़रूरत है जो जिस पे मैं डिपेंडेंट तो नहीं लेकिन जो मेरी हेल्प कर सकता है, तो मेरा भी फ़र्ज़ ये है कि मैं उनकी हेल्प करूँ। यहाँ इतने सारे लोगों को देखा, ड्रग एडिक्ट्स को देखा, तो फिर सोचा कि जो आदत मेरे में बुरी हैं तो अगर उनको छोड़ दें तो अच्छा है, अदरवाइज़ अंजाम भी फिर जैसे ड्रग एडिक्ट का अंजाम इस बुरा, तो जो बुरी आदतें हैं उनका अंजाम भी फिर बुरा होता है, फिर आप लौट के वापस नहीं आ सकते। लेकिन जिस तरह इनकी केयर की जा रही है, जिस तरह इनको इनका ख्याल रखा जा रहा है, दो मैं इतना बड़ा कुछ नहीं कर सकती लेकिन एटलीस्ट मैं थोड़ा सा पार्ट तो प्ले कर ही सकती हूँ। हर रोज़ इतना ज़्यादा जो हम खर्च करते हैं, अगर उसको थोड़ा कम भी कर दें, वो हिस्सा थोड़ा सा बचा लें इन लोगों के लिए, तो ये भी फिर हमारी तरह के शहरी बन सकते हैं। और अल्लाह ताला खुद फरमाता है कि हुकूकुल अल्लाह से भी पहले हुकूकुल इबाद है, उसके बंदों का हक है। जब हम उसको समझेंगे, जब हम उसको अदा करेंगे, तो अल्लाह ताला भी खुश हो जाएंगे। अल्लाह ताला तक पहुँचने का रास्ता इंसान ही है, बंदा ही है जो हमारे साथ रहता है। उसको खुश करें, उसकी मदद करें, तो अल्लाह ताला खुश होगा। तौहीद ने मेरा हौसले ईमान नहीं देखा।